खांसी की दवा महंगी होने के कई कारण हैं, जैसे अनुसंधान और विकास, R&D की लागत और फार्मा कंपनियों का मुनाफा कमाना। और खांसी ठीक न होने की वजह यह है कि खांसी अक्सर किसी अंतर्निहित बीमारी जैसे अस्थमा, GERD या संक्रमण का लक्षण होती है, न कि बीमारी खुद। इसलिए सिर्फ खांसी की दवा लेने से मूल कारण ठीक नहीं होता और आपको डॉक्टर की सलाह से सही इलाज की जरूरत होती है।